पाठ तेरह कोयल कोयल अपनी नीथी बोली के लिए जानी जाती है उसकी कूक कानों को मधुर संगीद देती है यह कविता कवित्री सुभद्र कुमारी चोहान ने कोयल के बारे में लिखी है जिसका भाव है बसंत रितु में आम के बौरू की खुश्बू पाकर काली कोयल मीठी स्वर में कूकती है देखो कोयल काली है पर मीठी है इसकी बोली इसने ही तो कूक कूक कर आमों में मिसरी घोली कोयल कोयल सच बतलाओ क्या संदेशा लाई हो बहुत दिनों के बाद आज फिर इस डाली पर आई हो क्या गाती हो किसे बुलाती बतला दो कोयल रानी प्यासी धरती देख मांगती हो क्या मेगों से पानी कोयल यह मिठास क्या तुमने अक्नी मा से पाई है मा ने ही क्या तुमको मीठी बोली यह सिखलाई है डाल डाल पर उड़ना गाना जिसने तुम्हें सिखाया है सबसे मीठे मीठे बोलो यह भी तुम्हें बताया है बहुत भली हो तुमने मा की बात सदा ही है मानी इसलिए तो तुम कहलाती हो सब चिडियों की रानी